أمر شرعي وهو داخل في التوكل على الله عز وجل، ومن ذلك أن يغطي الإنسان أنفه وفمه عند العطاس حتى لا ينتقل ذلك الوباء وذلك المرض إلى الآخرين. প্রিয় ভাইরা, সর্বদা আমাদেরকে এই ম্যাক্স পরে নাক রাখতে হবে এবং মুখ আর কোনো ক্রমেই আপনার খালি হাতে নাক এবং মুখ স্পর্শ করা যাবে না। छींक और खांसी के वक्त अपने साफ दस्ती या क्लिनिक्स पेपर या टिश्यू पेपर से जो है हिफाजत कर लें। Cover the nose and the mouth, eyes with the mask. దగ్గు తుమ్ము వచ్చినప్పుడు ముఖాన్ని కర్చీఫ్తో కప్పుకోండి. Жөтөлүп же түшүш көргөндө оозу мурдуну бет арчы менен жабыңыздар. அன்பார்ந்த சகோதரர்களே, சுத்தமில்லாத கைகளை கொண்டு மூக்கையும் கண்களையும் வாயையும் தொடுவதை தவிர்த்து கொள்ளுங்கள். Takpan ang bibig at ilong pag tayo umubo at nagbahin. Se couvrir la bouche, le nez et les yeux. खांसते हुए और छींकते हुए टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करें।